Hello students, in this video we'll discuss about Poiseuille's equation. So Poiseuille is a scientist and he gave an equation regarding the flow of liquid in a capillary tube. So these equations tells about the flow of liquid in a horizontal capillary tube. So in this video we'll discuss about this equation, what is the equation, and discuss its physical significance and try to understand this equation from physical point of view first, then we will derive the total equation step by step. Okay, so what is the equation, what is the physical significance of the equation, and what does the equation tell to us? So basically these Poiseuille's equations tells us about the rate of flow of liquid when it flows through this horizontal tube. Rate of flow means volume of liquid flowing per second. So rate of flow means volume of liquid flowing per second. So in 1 second, what is the amount of liquid flow through this capillary tube? So this volume of liquid flowing per second is derived by Poiseuille's. Okay. Suppose this is our horizontal tube. Suppose this is our tube and its length is L and radius is R, small r. And for the flow of liquid, there should be a pressure difference. Suppose in this side the pressure is P1 and in this side the pressure is P2. So the difference in pressure is P1 minus P2, the magnitude. So if pressure difference is P, so in this case, Poiseuille take an assumption that this pressure difference is constant. So, what is the equation says? That, so Poiseuille derived an expression regarding the rate of flow means volume of liquid flowing per second. So rate of flow of liquid through a narrow horizontal tube under a constant pressure difference. Between the ends. ताले कौन हला? मने pressure difference constant रहुथवा दरकर. Poiseuille's assumption जो नहीं थिले. अलगा बहुत सारे भी assumption अच्छी.
But the main assumption is pressure difference should be constant in both the ends of the tube, and the tube is horizontal capillary tube. So in this case, the equation that represents the flow of liquid is V is equals to आम आगे इक्वेशन को फिजिकली बुझापी ट्राए करवा देन आर कंप्लीट डेरिवेशन आम स्टेप बाय स्टेप करवा. सो भी इज इक्वल्स टू पाए पी आर टू द पावर 4 डिवाइडेड बाय 8 इटा एल. सो यहाँ थिला पॉइजन्स इक्वेशन. तो ताल माने इक्वेशन आमको कौन बुझौची दैट मीन्स भी इज प्रोपोर्शनल टू पी V is also proportional to R to the power 4, V inversely proportional to eta, and V inversely proportional to L. This is L. ता माने कौन? V टा pressure ऊपर directly proportional means pressure difference जितने अधिका हबा, that means एपर साइड जिते प्रेसर एपर साइड जो प्रेसर तांको भीतर डिफरेंस जिते अधिक हम आमर से अधिक वॉल्यूम लिक्विड कौन हम ना फ्लो हम गोटे डायरेक्शन रे. एंड आउ कौन आर आर टू द पावर 4 भी प्रोपोर्शनल टू आर टू द पावर 4 दैट मीन्स आमर ये जो कैपिलरी ट्यूब रो रेडियसटा अच्छी रेडियस जिते अधिक हम सेते वॉल्यूम रो लिक्विड हमर अधिका फ्लो करबो. हाँ कि यस और नो हमर प्रेशर डिफरेंस फास्ट हला प्रेशर डिफरेंस है तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. दिस इज नॉट द प्रेशर ओनली दिस इज द प्रेशर डिफरेंस. ओके सो वी इज प्रोपोर्शनल टू द प्रेशर डिफरेंस देन वी प्रोपोर्शनल टू द आर टू द पावर 4 रेडियस तो जितने अधिक हम हमर कौन हम वॉल्यूम ऑफ लिक्विड से अधिक फ्लो करबो देन वी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द इटा. व्हाट इज इटा? इटा इज द कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी. इफ कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी इज मोर देन वॉल्यूम ऑफ लिक्विड फ्लोइंग पर सेकेंड विल बी लेस. आई मीन कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी कौन ना लास्ट क्लास रे ऑलरेडी पढ़ी सारे व्हाट इज द कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी. देन कम्स टू द लेंथ. इफ लेंथ इज लार्ज इफ लेंथ ऑफ ए ट्यूब इज लार्ज देन वॉल्यूम ऑफ लिक्विड फ्लोइंग पर सेकेंड इज स्मॉल. केमती हम ना आम सपोज दीटा लिक्विड कंसीडर करवा गोटेर लेंथ हूँ अधिक आ गोटेर लेंथ सपोज दिस इज एल बाय टू. सो एल बाय टू इज लेस देन एल. सो सी दिस टू ट्यूब्स देर आर टू ट्यूब्स ऑफ सेम रेडियस. दिस इज सपोज दिस इज ऑल्सो आर बट इन दिस ट्यूब द लेंथ इज लेस एंड इन दिस ट्यूब द लेंथ इज मोर. सो नाउ टेल मी सबुठ वॉल्यूम पर सेकेंड केते फ्लो हम कौ ट्यूब्रे आमर अधिक वॉल्यूम लिक्विड फ्लो हम. ओब्वियसली द ट्यूब व्हिच हैव द लार्जर लेंथ इफ लेंथ इज लार्ज देन वॉल्यूम विल बी स्मॉल. सो वी प्रोपोर्शनल टू पी वी प्रोपोर्शनल टू आर टू द पावर 4 भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी एंड भी आल्सो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द लेंथ ऑफ द ट्यूब. सो कंबाइनिंग ऑल दिस 4 इक्वेशंस वी कैन राइट भी प्रोपोर्शनल टू पी आर टू द पावर 4 डिवाइडेड बाय इटा इनटू एल. सो यदि हम इक्वल करबा भी इक्वल्स टू देयर इज द प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट. So this proportionality constant is taken as pi by 8 p r to the power 4 divided by eta into L. So this is the Poiseuille's equation. So ebe ame kon kariba na ara complete derivation ame ebe kariba Poiseuille's equation ra. So derivation of Poiseuille's equation.
सो पॉइजर्स इक्वेशन को डिराइव करिवा पई हमर किछटा प्रथमे किछटा अज्युम्सन हमर निया हेतला कोन ना फर्स्ट अज्युम्सन हमें जानि छे प्रेशर डिफरेंस थ्रू द ट्यूब शुड बी कांस्टेंट सो आवर फर्स्ट Our first assumption is pressure difference across the ends is constant. So, आमे tube टा प्रथमे draw कर दबा, तापरे गोटे परे गोटे assumption आमे लिखिवा. सो इटा हला आमर ट्यूब दिस इज सर्कुलर लार जे जहर लेंथ होची एल रेडियस होची स्मॉल आर एंड प्रेशर डिफरेंस होची पी पी होची प्रेशर डिफरेंस देन आमर फास्ट अज्यूमसन थिला कौन ना प्रेशर डिफरेंस जो दीटा एंड रे आमर प्रेशर डिफरेंस कौन हो ना कांस्टेंट हो एंड सेकेंड अज्यूमसन होची The flow of liquid is streamlined and parallel to the axis of tube. तो स्ट्रीमलाइन फ्लो कौन व्हाट इज स्ट्रीमलाइन फ्लो जो तुम्हें जानी ना मैं आउथरे कही दूची स्ट्रीमलाइन फोर्स फ्लो होची कौन ना ये ट्यूब रे सपोज लिक्विड फ्लो करुची दीज आर आर लिक्विड्स स्ट्रीमलाइन फोर्स हो फ्लो होची जे कौन से गुट्टे पॉइंट को तुम्हें कंसीडर करो सपोज एटा गोटे हमर पॉइंट तो ए पॉइंट देखी लिक्विड रो जो भी मॉलिक्यूल पास करुथिबो गोटे पर्टिकुलर पॉइंट रे सबु मॉलिक्यूल रो वेलोसिटी सेम हेथिबो जदि गोटे पार्टिकल आसिला ए पॉइंट देखि पास कला जति की वेलोसिटी सपोज वी वेलोसिटी रे पास कला सिमिलरली नेक्स्ट मॉलिक्यूल जते बेला आसिबो ए पॉइंट देखि पास कला बेले से कोन करिवो ना सेम वेलोसिटी रे पास करिवो सो यहाँ हूँ गोटे फिक्स्ड पॉइंट है सपोज ए पॉइंट देखी जो भी सबु वाटर जेकोसी लिक्विड मलिकुल वेलोसिटी कौन हो ना कांस्टेंट होटा गोटे मेन पॉइंट कह रहा स्ट्रीमलाइन फ्लो मे बी ए पॉइंट यहाँ हूँ आ गोटे पॉइंट ए पॉइंट भी सेमती ए पॉइंट देखिए जो भी मलिकुल आसवे गोटे पर्टिकुलर वेलोसिटी रे पास करेंगे ए पॉइंट देखिए मे बी ए वेलोसिटी डिफर ही थाई पारे सपोज इटा भी प्राइम हला सो भी मे बी इक्वल्स टू भी प्राइम और भी मे नॉट बी इक्वल्स टू भी प्राइम बट ए पॉइंट दे कि जिते भी मॉलिक्यूल्स पास करिवे समस्त वेलोसिटी के दे दिबो ना भी प्राइम ही थिबो तो सेई टाइप रो फ्लो को आमे कहो स्ट्रीमलाइन फ्लो सो हमर सेकेंड अज्यूमसन पॉइजल्स इक्वेशन रे कौन थिला ना फ्लो ऑफ लिक्विड इज स्ट्रीमलाइंड एंड पैरेलल टू द एक्सिस ऑफ द ट्यूब ए ट्यूब रा एक्सिस कोटा एटा सेंट्रल एक्सिस ए सेंट्रल एक्सिस को पैरेलल करके लिक्विड फ्लो करथबे दैट मींस एम्प्टी लिक्विड रा फ्लोटा होथबा गोटे डायरेक्शन रे स्ट्रेट लाइन रे एंड पैरेलल टू द एक्सिस एम्प्टी से माने फ्लो करिवे एटा थिला सेकंड अज्यूम्सन थर्ड अज्यूम्सन कोन थिला There is no acceleration
एजम्पसन सब यूज हम कौन आम जो डेरिवेशन करवा एजम्पसन सब यूज हम तापर जाके आम फाइनल एक्सप्रेशन डिराइव करवा. सो देर इज नो एक्सेलरेशन ऑफ द लिक्विड एट एनी इंस्टेंट. सो एक्सेलरेशन जीरो ही थी लिक्विड रा. केमती एक्सेलरेशन मीन्स वेलोसिटी बाय टाइम डीवी बाय डीटी हैला. तो ये एक्सेलरेशन कांस्टेंट मीन्स कौन सॉरी एक्सेलरेशन जीरो मीन्स वेलोसिटी शुड बी कांस्टेंट. सो आम ऑलरेडी पढ़ी सारे स्ट्रीमलाइन फ्लो रे कौन हुए ना वेलोसिटी कांस्टेंट रुहे. सो वेलोसिटी कांस्टेंट हेले एक्सेलरेशन जीरो एट एनी इंस्टेंट एक्सेलरेशन इज जीरो. सो दिस इज द थर्ड पॉइंट. देन देयर इज द फोर्थ अजम्पशन विच इज द लिक्विड इन कॉन्टैक्ट विथ द वॉल्स ऑफ द ट्यूब इज एट रेस्ट. दैट मीन्स ये जो वॉल रो जो ये टोटल ट्यूब रो आउटर सरफेस लेयर दैट मीन्स ए लेयर एंड ए लेयर दैट मीन्स लिक्विड जितेबले ए लेयर सहित कांटेक्ट रे थिबे तांकर कोन हिथिबो ना वेलोसिटी जीरो हिथिबो. दैट मीन्स दे आर एट रेस्ट. ताहले कोन हबो ना केमती लिक्विड टा फ्लो करथुबो देख इटा हम आउ थ्री ड्रॉ कर दूची ट्यूब को. इटा हला तार एक्सिस सेंट्रल लाइन. इटी कौन आम कहूँ ना कंटैक्ट जो वेलोसिटी थिबे कंटैक्ट जो आम लिक्विड मॉलिक्यूल सब रोथे वेलोसिटी कौन हो ना जीरो. दैट मीन्स ए रीजन रे इटा तार सरफेस एंड इटा तार हूँ सरफेस. तो ये सरफेस रे वेलोसिटी जीरो एंड जिते सी एक्सिस साइड को जाऊ सेते वेलोसिटी तारा बढ़ी बढ़ी जाऊ थो. दैट मीन्स एमती हैला. देन एक्सिस को आउट के पाख को पलि आसले एक्सिस रा वेलोसिटी आउट के बढ़िबो पुनी आउट के बढ़िबो. ये जो सेंट्रल लाइन दे कि जो लिक्विड फ्लो करथिबे तांकर वेलोसिटी के तेहिथिबो ना मैक्सिमम वेलोसिटी हेथिबो. तो एटा हमको फोर्थ अजम्पशन कहउची. तो एटा थिला चारटा अजम्पशन मेन अजम्पशन जोटा कि यूज करिकी पजल्स आमर कौन बाहर करते वॉल्यूम ऑफ लिक्विड फ्लोइंग पर सेकेंड. पर सेकेंड रे सपोज एतिक डिस्टेंस जाउची तो एतिक डिस्टेंस जिबा पई गोटे लिक्विड को गोटे सेकेंड रे सपोज एतिक डिस्टेंस जाउची इन वन सेकेंड. सो एतिक डिस्टेंस भितर केते वॉल्यूम ऑफ लिक्विड फ्लो करची दैट मीन्स एतिक रीजन रे केते लिक्विड फ्लो करुचंती वॉल्यूम ऑफ लिक्विड फ्लोइंग पर सेकेंड. सो ए जो डेरिवेशन टा ए चारटा एजम्पशन को बेस करकी हेची हैला. तबे हमें तार मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन को जिबा. सो हमको प्रथमे कौन करिया पे पड़िबो ना ट्यूब रो गोटे छोट एलिमेंट आमको नाक पड़ो. आम प्रथम कौन बाहर करवा वॉल्यूम ऑफ लिक्विड फ्लोइंग पर सेकेंड थ्रू दिस एलिमेंटरी ट्यूब. दैट मीन्स आम सपोज गोटे छोट एलिमेंट ए ट्यूब रो कंसीडर कले तापर आम इंटीग्रेशन मेथड रे टोटल आम ट्यूब कैपिलरी ट्यूब पाई दैट मीन्स तो फॉर होल द रेडियस आर हमें कैलकुलेट करिबा. प्रथमे ये जो स्मॉल एलिमेंट रे सेक्शन एबे मु ड्रॉ करूची ता पई हमें रेट ऑफ फ्लो डिराइव करिबा. सपोज तुमरो ये जो हमें नहीं थिले इनिशियल रेडियस केते ना आर टोटल ट्यूब रो आमे ए जो टाइप ड्रॉ करले
जो ट्यूब रहा स्मॉल एलिमेंट्री सेक्शन तार रेडियस केते दैट मीन्स ए डिस्टेंसटा सपोज है एक्स एंड ए जो तार थिकनेसटा सपोज है डी एक्स लेंथ सेम लेंथ इज एल सेम लेंथ रहा हमें केवल रेडियस को नेचे एक्स ए केस रे हला प्रेशर डिफरेंस भी पी प्रेशर डिफरेंस इटी पी हला तो एबे हमें डिराइव करबा रेट ऑफ फ्लो फॉर दिस ट्यूब ए ट्यूब पे देन ताको इंटीग्रेट करके हमें होल ट्यूब पे डिराइव करबा ताहले जदि भी हला जदि हमें सपोज वेलोसिटी ऑफ लिक्विड ताहले आमे विस्कस फोर्स लास्ट क्लास से पढ़ी थी सो विस्कस फोर्स केते हबो फोर्स ऑफ विस्कोसिटी एग्जाम रे टोटल ए जो आमे नहीं चे जहा जहा कंसीडर करे छे कैपिलरी ट्यूब हैविंग लेंथ एल एंड रेडियस आर सबू ईच पॉइंट तुमको मेंशन करिया पे पड़िबो देन यू हैव टू राइट दिस फोर्स ऑफ viscosity on the cylindrical cell. Cylindrical cell means ame jota neiche e cell ta elementary section jota neiche to force of viscosity that means viscous force ame kete pai thile f is equals to minus eta a dv by dx होयर इट्टा इज द कोफिशियंट ऑफ विस्कोसिटी एंड व्हाट इज ए एरिया इज द सॉरी ए इज द सरफेस एरिया ए सेक्शन र सरफेस एरिया होची ए ताहले ए रो वैल्यू केते हबो सरफेस एरिया वैल्यू केते हबो ए ट्यूब पई सो ए ट्यूब को हम जदि एठू सपोज हमें तम रूल होची कण ए जदि हमें कट कर दबा ताले ए ट्यूब टा हमको केमती देखा जिवो बडे पर्टिकुलर थिकनेस थिबो एंड कण थिबो बडे रेक्टेंगुलर साइज रे देखा जिवो केमती एमती हमको देखा जीवो ताहले ए जो लेंथ टा केते ही थिबो जदि हमें ए टू कट कर देबा ट्यूब रो ताहले ए लेंथ टा केते हबो ए लेंथ टा ट्यूब रो लेंथ जहा ए लेंथ भी सेया रहिबो एल एबे तर विड्थ केते हबो एटा केते हबो एटा केते हबो ना ए जो स्मॉल एक्स नै जे हमें रेडियस से रेडियस रो सर्कमफेरेंस जति के सति के हबो एटा केते हबो 2 पाई एक्स इफ एक्स इज द रेडियस देन द सर्कमफेरेंस इज 2 पाई एक्स एंड एटा केते हबो त थिकनेस टा जहा थिला से रहबो डी एक्स तो एबे आर सरफेस एरिया केते ना ए रीजन टा होची तार सरफेस एरिया तो ई एरिया वैल्यू केते हबो 2 पाई एक्स इनटू एल तो सेटा होची ए होची 2 पाई एक्स इनटू एल बुझेला देन व्हाट इज डी वी बाय डी एक्स वी इज द वेलोसिटी ऑफ लिक्विड एंड डी वी बाय डी एक्स होची कोण ना डी बाय डी एक्स ऑफ वेलोसिटी मींस हमें को कहि परबे वेलोसिटी ग्रेडियंट एटी नेगेटिव साइन कौन इंडिकेट करछि ना नेगेटिव साइन कौन पाई ना वेलोसिटी रो अपोजिट डायरेक्शन रे होस तुम्हारा विस्कस फोर्स वेलोसिटी टा को डायरेक्शन रे ए डायरेक्शन रे वेलोसिटी विस्कस फोर्स रो डायरेक्शन को एडे विस्कस फोर्स सबले चाहिबो कोन ना फ्लो टा को रुकिएबे पाई ताले तरा डायरेक्शन को एडु पड़िबो ना अपोजिट डायरेक्शन रे सो अपोजिट डायरेक्शन पाई एठी नेगेटिव साइन दिया हि छि बुझैला तो एबे हमें ए जगह लिखि परबा 2 पाई एक्स एल दैट इंप्लाइज एफ इज इक्वल्स टू माइनस इटा
2 पाई एक्स इंटू एल डी वी बाई डी एक्स. ओके सो दिस इज सपोज आवर इक्वेशन नंबर वन. एटा होची तुम्हारा कौन ना विस्कस फोर्स. ताहले जदि पी गोटे प्रेशर डिफरेंस हमें अप्लाई करले प्रेशर मीन्स कौन फोर्स पर यूनिट एरिया. तो यूनिट एरिया रे हमें केते फोर्स पकेले लिक्विडटा को फ्लो करिया पई किछ गोटे प्रेशर पकेले सिना लिक्विडटा फ्लो करिवो फॉरवर्ड डायरेक्शन रे. तो केते फोर्स एठी पकेले सो फोर्स से फोर्स को हमें कहूचु कौन ना ड्राइविंग फोर्स. सो ड्राइविंग फोर्स इन द सेल सपोज एटा को हमें कहिबा एफ प्राइम कारण हमें विस्कस फोर्स को ऑलरेडी एफ नहीं सारी छे. सो ड्राइविंग फोर्स सपोज होची एफ प्राइम तले एटा केते हबो एफ इफ पी इज इक्वल्स टू एफ बाई ए सो एफ इज इक्वल्स टू पी इन पी इंटू ए प्रेशर इंटू एरिया. को एरिया ना ये जो सरफेस एरिया आम एबे टोटल ट्यूब पे जाइने आम एबे ये जो स्मॉल कैपिलरी ट्यूब जोटा आम ड्र करचे हैविंग रेडियस एक्स ता विषय डिस्कशन करचे. सो ये जो एरियाटा हम एरियाटा को एरिया मुठी अलग पेन तुमको देखे दूची एरियाटा हम को एरिया ना दिस ये जो एरियाटा ये जो सर्कल र एरियाटा हम तुम ए ताहले केते हम एफ इज इक्वल्स टू प्रेशर डिफरेंस आम रहा पी पी इंटू एरिया केते जदि एक्सटा हूँ तार रेडियस एरिया हम पाई एक्स स्क्वायर. एटा है तुम ड्राइविंग फोर्स. एटा है विस्कस फोर्स फोर्स ऑफ विस्कोसिटी मीन्स विस्कस फोर्स. सो आमर आम कनसीडर करजम्सन कौन ना आम फ्लोटा हूँ स्ट्रीमलाइन फ्लो. तो फॉर स्ट्रीमलाइन फ्लो एफ इज इक्वल्स टू एफ प्राइम दैट मीन्स द विस्कस फोर्स इज इक्वल्स टू ड्राइविंग फोर्स. ताले एबे हमें एटा सपोज हमर इक्वेशन नंबर टू हैला एबे इक्वेशन नंबर वन इज इक्वल्स टू इक्वेशन नंबर टू. सो दुटा इक्वेशन को हमें इक्वल करिबा. सो माइनस इटा टू पाई एक्स एल डी भी बाय डी एक्स इज इक्वल्स टू पी इंटू पाई एक्स स्क्वायर. तबे एबे ए इक्वेशन रे हमें डी भी रो वैल्यू बाहर करि परिबा केते हबो. सो दिस इम्प्लाइज डी भी बाय डी एक्स इज इक्वल्स टू केते हबो पी एटि पाई पाई कैंसल हो गला एक्स एक्स कैंसल्स. सो पी एक्स डिवाइडेड बाय टू इटा इंटू एल एंड गोटे माइनस साइन रहिबो. एटा हला डी भी बाय डी एक्स. सो दिस इम्प्लाइज व्हाट इज डी भी. डी भी इज इक्वल्स टू माइनस पी एक्स डिवाइडेड बाय टू इटा एल इंटू डी एक्स. सो डी भी रो वैल्यू एतिक हला. तो एबे आमे भी रो वैल्यू केमती कैलकुलेट करिबा. सो भी इज इक्वल्स टू इंटीग्रेट कर देबा बोथ साइड रे. भी इज इक्वल्स टू दिपर साइड रे इंटीग्रेट करले केते हबो एटा हिजो भी एपर साइड केते हबो माइनस पी बाय टू इटा एल होची कांस्टेंट एक्स डी एक्स रो इंटीग्रेशन केते एक्स स्क्वायर बाय टू प्लस सी इट इज सी सी इज कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन. सपोज एटा हला इक्वेशन नंबर थ्री. एबे आमे कौन करिबा सी रो वैल्यू बाहर करिबा कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन रो वैल्यू बाहर करिबा हमर बाउंड्री कंडीशन पुट करी. बाउंड्री कंडीशन कौन बाउंड्री कंडीशन के कौन हबो जेते बेले
एक्स्ट्रा भैल्यू आर हबो दैट मीन्स जत्ते बेले रेडियस अमर इ जो टोटल बाउंड्री नै जिबा आमे दैट मीन्स द होल कैपिलरी ट्यूब एक्स्ट्रा भैल्यू के तेन आर व्हेन एक्स इज इक्वल्स टू आर भी रो भैल्यू केते आमे ऑलरेडी आज्यूम करचे कोन ना अमर आज्यूमशन कोन थिला फोर्थ अज्यूमसन देख फोर्थ अज्यूमसन कौन ना द लिक्विड इन कांटेक्ट विथ द वाल्स ये अज्यूमसन टा द लिक्विड इन कांटेक्ट विथ द वाल्स ऑफ द ट्यूब इज एट रेस्ट दैट मीन्स रेस्ट मीन्स कौन वेलोसिटी जीरो ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर सारी दैट मीन्स व्हेन एक्स इज इक्वल्स टू आर भी इज इक्वल्स टू जीरो आमर एबे ए अज्यूमसन टा आमर अप्लाई हला तो सेटा होची हमरा बाउंड्री कंडीशन तो सेटा में एबे लिखिबा एठी व्हेन एक्स इज इक्वल्स टू आर व्हेन एक्स इज इक्वल्स टू आर वी नो भी इज इक्वल्स टू जीरो सो एटा को हमें पुट करबा इक्वेशन नंबर थ्री रे सो भी इज इक्वल्स टू जीरो व्हेन एक्स इज इक्वल्स टू आर एक्स जगह रे आर लिख देबा आर स्क्वायर बाय टू प्लस सी दैट इम्प्लाइज सी रो वैल्यू केते हला सी रो वैल्यू केते हबो पी आर स्क्वायर डिवाइडेड बाय फोर इटा एल हि जिवो सो इटा पी आर स्क्वायर बाय फोर इटा एल माइनस अछि अपर साइड को करले कोन हि जिवो ना प्लस हि जिवो सो सी रो वैल्यू हमको मिलला केते पी आर स्क्वायर बाय फोर इटा एल सो एठी केते अछि माइनस पी एक्स स्क्वायर बाय फोर इटा एल ताले भी रो वैल्यू केते हि जिवो भी रो वैल्यू हिजिव सो सो भी इज इक्वल्स टू पी बाय फोर इटा एल आम जो कमन नहीं आसवा आर स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर पुटिंग द वैल्यू ऑफ सी वी गेट भी इज इक्वल्स टू दिस मच बुझीला सी जगह केवल ये वैल्यूटा मुझे लिखिदेली लिखिकी पी बाई फोर इटा एल को कमन नहीं आसली एटा है के आर स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर सो एटा सपोज इक्वेशन नंबर फोर थ्री जाइए इक्वेशन नंबर फोर है यहाँ भिटा कौन भिटा भल्यूम नुहे एपर्त भल्यूम पर सेकेंड एपर्त आम डिराइव करें यहाँ हूँ वेलोसिटी है सो वेलोसिटी को ट्यूब पाई जो स्मॉल कैपिलरी ट्यूब पाई आम डिराइव कले तापर देखिबा से स्मॉल ट्यूब पाई केते वॉल्यूम ऑफ लिक्विड फ्लो रेट ऑफ फ्लो ऑफ लिक्विड आम से ट्यूब पाई इवैल्युएट करवा सो हमको वेलोसिटी केते मिलथिला भी इज इक्वल्स टू पी बाई फोर टाइल आउ थे मुझे लिखिदी आर स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर हमर एटा थिला इक्वेशन नंबर फोर नाउ आम डिराइव करवा वॉल्यूम सो वॉल्यूम ऑफ लिक्विड flowing per second so a term total term pai tumhe bhi likhi paribo kono na rate of flow of liquid rate of flow of liquid jaha volume of liquid flowing per second se so volume of liquid flowing per second through the cylindrical cell ऑफ फेस एरिया जार फेस एरिया केते हमें बाहर कर थिले टू पाई एक्स इंटू डीएक्स एटा होता रहा फेस एरिया कारण एक्स तार थिला रेडियस रेडियस देन टू पाई एक्स तार सर्कमफेरेंस थिकनेस होची डीएक्स सो फेस एरिया टा केते हबो टू पाई एक्स डीएक्स इज सपोज ए जो वॉल्यूमटा को आम नहीं सपोज डी भी यहाँ हूँ कैपिटल भी वेलोसिटी को आम स्मॉल भी नहींचे वॉल्यूम को यहाँ कैपिटल भी डी भी इज इक्वल्स टू आम ये लिखिपर कि नहीं वेलोसिटी इनटू फेस एरिया ऑफ द सेल
ଏଇଟା ଆମେ କହିପାରିବେ କି ନାହିଁ, କାରଣ ଦେଖ ଆମେ ଏଇଟା ଆମର ଥିଲା ଏଇଟା ସ୍ମଲ୍, ଯେଉଁଟା ଆମେ ନେଇଛେ ଅଲରେଡ଼ି ସ୍ମଲ୍ ଆମର ସିଲିଣ୍ଡ୍ରିକାଲ୍ ସେଲ୍ ୱିଚ୍ ହାଜ୍ ଦ ରେଡ଼ିଅସ୍ ଏକ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଥିକନେସ୍ ଥିକନେସ୍ ଡିଏକ୍ସ। दिस इज डीएक्स। सो वेलोसिटी मीन्स कौन? डिस्टेंस ट्रैवल बाय द फ्लूइड पर सेकेंड। सो पर सेकेंड रे सपोज गोटे सेकेंड रे इतनी डिस्टेंस जोटा मुझे मार्क कली इतनी डिस्टेंस सपोज फ्लो कर लिक्विड। सपोज ये डिस्टेंसटा तुम हूँ एल ना, एलटा मैं तो टोटल लेंथ नहीं हैचे। सपोज ये डिस्टेंस हूँ सपोज डी है, डिस्टेंस डी कवर्ड इन 1 सेकेंड। सो वेलोसिटी मुझे कमी लिखिपरि डी डिवाइडेड बाय टी, टीटा हूँ 1 सेकेंड आम ये ने वैल्यू ये वाला डिस्टेंस ट्रेवल इन 1 सेकेंड इनटू फेस एरिया ऑफ़ द सेल। फेस एरिया ये जहाँ ଏଇଠି ଡି ପାଖରେ ବି ଫେସ୍ ଏରିଆ ବି ଭାଲ୍ୟୁ ସେଇଆ ହେବ କି ନାହିଁ, ଏରିଆର ଭାଲ୍ୟୁ। ସୋ ଇନ୍ଟୁ ଏରିଆ, ସୋ ଟାଇମ୍ଟା ଏଠି ଅଲରେଡ଼ି 1 ସେକେଣ୍ଡ, ଏରିଆ ଇନ୍ଟୁ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଏଇଟା କେତେ ହେଇଯିବ ନା ଭଲ୍ୟୁମ୍, ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଅଫ୍ ଲିକ୍ୱିଡ୍ ଫ୍ଲୋଇଂ, ଦ୍ୟାଟ୍ ମିନ୍ସ ଏଇ ଏରିଆ ଭିତରେ କେତିକି ଲିକ୍ୱିଡ୍ ଫ୍ଲୋ କରୁଛି ଓ ଏଇ ଯେଉଁ ଏରିଆଟା କେତିକି ଲିକ୍ୱିଡ୍ ଫ୍ଲୋ କରୁଛି ଆଉ କେତେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଯାଉଛି ଗୋଟେ ସେକେଣ୍ଡରେ। ତାହେଲେ ଆମେ କହିପାରିବା କ'ଣ ନା କେତେ ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଅଫ୍ ଲିକ୍ୱିଡ୍ ଫ୍ଲୋ କରୁଛି 1 ସେକେଣ୍ଡରେ। ସୋ ସେଇଟା ଆମେ ଲେଖିଲେ ଏ ଯେଉଁ ଭଲ୍ୟୁମ୍ଟାକୁ ବି ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଭେଲୋସିଟି, ଦ୍ୟାଟ୍ ମିନ୍ସ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଟ୍ରାଭେଲ୍ ବାଇ ଦ ଫ୍ଲୁଇଡ୍ ଇନ୍ 1 ସେକେଣ୍ଡ ଇନ୍ଟୁ ଫେସ୍ ଏରିଆ ଅଫ୍ ଦ ସେଲ୍। ସୋ ଏଇଟା ଇଜ୍ ନଥିଂ ବଟ୍ ଏରିଆ ଇନ୍ଟୁ ଲେନ୍ଥ, କାରଣ ଏଇ ଟାଇମ୍ 1 ସେକେଣ୍ଡ, 1 ସେକେଣ୍ଡରେ ଡି ଲେନ୍ଥ ସପୋଜ୍ ଯାଉଛି। ସୋ ଆମର ଫେସ୍ ଏରିଆକୁ ଏଇ ଲେନ୍ଥରେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିଦେଲେ ଆମକୁ ମିଳିଯିବ ଗୋଟେ ଭଲ୍ୟୁମ୍, ଯେଉଁ ଭଲ୍ୟୁମ୍ଟା ଲିକ୍ୱିଡ୍ କଭର୍ କରୁଛି 1 ସେକେଣ୍ଡରେ ହେଲା। ସୋ ଆମେ ଅଲରେଡ଼ି ଏଇ ଯେଉଁ ଭେଲୋସିଟିଟା ପାଇସାରିଛେ ଏଇ ସିଲିଣ୍ଡ୍ରିକାଲ୍ ସ୍ମଲ୍ ସିଲିଣ୍ଡ୍ରିକାଲ୍ ସେଲ୍ ପାଇଁ, ସେ ଭେଲୋସିଟିର ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ, ଭି ଭି ଇନ୍ଟୁ ଫେସ୍ ଏରିଆ କେତେ, 2πx ଇନ୍ଟୁ ଡିଏକ୍ସ। ସୋ 2πx ଇନ୍ଟୁ ଡିଏକ୍ସ, ସୋ ଆମର ଭିର ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ ଆମକୁ ମିଳିଛି, ଡି ଭି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଭିର ଭାଲ୍ୟୁ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଫୋର୍ରୁ ଆମେ ପୁଟ୍ କରିପାରିବା, ପି ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 4 ଇଟା ଏଲ୍ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ଇଣ୍ଟୁ 2πx ଇଣ୍ଟୁ ଡିଏକ୍ସ। ସୋ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଏଠି 2, 4 କ୍ୟାନ୍ସଲ୍ ହେଇଗଲେ ଏଠି 2 ରହିଲା, ପି ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 2 ଇଟା ଏଲ୍ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପାଇ ଏକ୍ସ ଇଣ୍ଟୁ ଡିଏକ୍ସ, ଏଇଟା ସପୋଜ୍ ହେଲା ଇକ୍ୱେସନ୍ ନମ୍ବର 5। ସୋ ଏଇଟା କ'ଣ ନା ଏଇ ଯେଉଁ ସ୍ମଲ୍ ସିଲିଣ୍ଡ୍ରିକାଲ୍ ସେଲ୍ ପାଇଁ ଆମର ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଫ୍ଲୋ ବାହାରିଗଲା, ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଅଫ୍ ଲିକ୍ୱିଡ୍ ଫ୍ଲୋଇଂ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ ଆମର ଇକ୍ୱେସନ୍ 5 ଯେତିକି ବାହାରିଲା ସେଇଆ। ଦେନ୍ ଆମେ ଯିବା କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଆମର ହୋଲ୍ ସିଲିଣ୍ଡର୍କୁ, ହୋଲ୍ ଯେଉଁ କ୍ୟାପିଲାରି ଟ୍ୟୁବ୍ ଯାହାର ରେଡ଼ିଅସ୍ ହେଉଛି ଆର୍। ଏବେ ଆର୍ ରେଡ଼ିଅସ୍ ପାଇଁ ବାହାର କରିବା କ'ଣ କରିବା ନା ଏଇ ଯେଉଁ ଭଲ୍ୟୁମ୍କୁ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟ୍ କରିଦେବା, ଲିମିଟ୍ ନେଇଯିବା ଏକ୍ସର କେବଳ, କାରଣ ଏଠି ଡିଏକ୍ସ ଅଛି, ୱିଥ୍ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଟୁ ଏକ୍ସ ଆମକୁ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ, ଆଣ୍ଡ ଏକ୍ସର ଲିମିଟ୍ କେତେ, 0 to R। ସୋ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଏଠି, ସୋ ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଅଫ୍ ଦ ଲିକ୍ୱିଡ୍ ଯେଉଁଟା ହେଉଛି ଆମର କ୍ୟାପିଟାଲ୍ ଭି ଫ୍ଲୋଇଂ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ ଥ୍ରୁ ଦ ହୋଲ୍ ଟ୍ୟୁବ୍, ହୋଲ୍ ଟ୍ୟୁବ୍ ମିନ୍ସ ଯାହାର ରେଡ଼ିଓସ୍ ଆମର ଆର୍, କ୍ୟାନ୍ ବି ଅବଟେନ୍ଡ ବାଇ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟିଂ
equation number 5 within limits x is equals to 0 to x is equals to r. So now evaluate this integration. So integrate both sides of equation number 5. So LHS is integration of dv, which is equals to v, is equals to p by 2 eta l is taken as common, and there is a pi also, and then r square minus x square into x dx integration 0 to r. So now evaluate this equation and you will get the Poisson's equation. So this is equals to pi p divided by 2 eta l, this is r square, then integration of x dx. What is integration of x dx? X square by 2 minus x square into x dx, that means x cube dx. So x cube dx integration x to the power 4 by 4, and the limit is 0 to r, and this is equals to pi p divided by 2 eta l. This term will be now r to the power 4 by 2 minus r to the power 4 divided by 4, and this is equals to pi p by 2 eta l r to the power 4 by 2 minus r to the power 4 by 4. How much? So this is r to the power 4 divided by 4. So this is equals to pi p r to the power 4 divided by 4 into 2. This is 8 eta l. So now we get the rate of flow of the liquid for the whole capillary tube. So that implies V is equals to pi p r to the power 4 divided by 8 eta l. So this is your Poisson's equation. So which is Poisson's equation or Poisson's formula, jaha bhi tumhe kahi paribo. So this is all about your Poisson's equation.